दोस्तों, अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में किसी सॉन्ग को प्ले कर रहे हैं, किसी भी वीडियो को प्ले कर रहे हैं या फिर कॉल पे बात कर रहे हैं और आप लोग के फ़ोन से साउंड ही नहीं आ रहा है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, आप लोग जैसे ही साउंड को इस तरीके से वॉल्यूम अप कर रहे हैं, उसके बाद यहाँ से आप लोगों के फ़ोन से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, कैसे आप लोग इसे ठीक करेंगे, इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। अगर आप लोग के मोबाइल फ़ोन से कोई भी साउंड जो है नहीं आ रहा है, फ़ोन पूरा का पूरा साइलेंट हो चुका है और आप लोग का जो फ़ोन है वो साइलेंट मोड पे भी नहीं है और आप लोग का जो वॉल्यूम है वो भी यहाँ पे पूरा का पूरा अप है। फ़ोन आ रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं बज रहा है और यहाँ पे कॉल कर रहे हैं तो भी कुछ भी नहीं बज रहा है। रील चला रहे हैं, वीडियो चला रहे हैं, सॉन्ग चला रहे हैं, फिर भी कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इसको आप लोग ठीक कर सकते हैं इन 2 मिनट में, यानी कि 2 मिनट में आप लोग ठीक कर सकते हैं। कैसे दोस्तों, चलिए आप लोग को बताते हैं। सबसे पहले आप लोग को करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग ऐप को ओपन करना है। सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद दोस्तों, सबसे पहला काम जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखना है, तभी आप लोग का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगा। और दोस्तों, मैं वीडियो को स्टार्ट करने जा रहा हूँ उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर इस वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को आप लोगों को दोस्तों अपने फ्रेंड, अपने रिलेशनशिप के पास शेयर कर देना है, ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख के अपने इस आवाज़ नहीं आ रहा है प्रॉब्लम को ठीक कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग को ध्यान से इस तरीके से स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। इस तरीके से नीचे आएंगे यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलता है साउंड वाइब्रेशन। यहाँ पे देखिए साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है। आप लोग को क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे इस तरीके का पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो मीडिया का ऑप्शन है, मीडिया का ऑप्शन अगर ये यहाँ पे एकदम कम है तो यहाँ पे आवाज़ नहीं सुनाई देगा। इसको आप लोग को पूरा का पूरा इस तरीके से फुल रखना है। उसके बाद यहाँ पे अगर फ़ोन आने पे आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसका सेटिंग कैसे करना है, ये जो रिंगटोन का ऑप्शन है इसको आप लोग को इस तरीके से फुल रखना है और यहाँ पे अलार्म वाले ऑप्शन को भी आप लोग को फुल रखना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों एक और सेटिंग है जिसको ध्यान से आप लोग को अपने फ़ोन में करना है। यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब, इस तरीके का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। अगर आप लोग का ये सेटिंग इस तरीके से ऑन हो चुका है तो यहाँ पे दोस्तों ना ही तो आवाज़ आएगा, ना ही तो कोई मैसेज आएगा, ना ही कुछ आएगा। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, अगर आप लोग के मोबाइल फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे ऑन है तो इसको आप लोग को इस तरीके से ऑफ कर देना है दोस्तों। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे आप लोग को वाइब्रेट में 2 सेटिंग मिल जाता है। वाइब्रेट फॉर कॉल, यानी कि जब कॉल आएगा तो आप लोग का फ़ोन वाइब्रेट करेगा। अगर यहाँ पे वाइब्रेट इन साइलेंट मोड का ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पे आप लोग इसको भी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप लोग को चेक करना है, यहाँ पे वाइब्रेट वाला ऑन रहना चाहिए और ये जो वाइब्रेट इन साइलेंट मोड का ऑप्शन है ये ऑफ रहना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे कई सारा ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आ जाते हैं एंड यहाँ पे चेक करते हैं कोई सेटिंग छेड़ा हुआ तो नहीं है। तो यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे कई सारा सेटिंग है, सभी को चेक कर लिए, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आप लोग को दोस्तों सबसे मेन टॉपिक इन तीनों चीज़ों को ध्यान रखना है। अगर आप लोग का ये फुल है तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग का वॉल्यूम आएगा, अगर नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप लोग को एक काम और करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद अपने मोबाइल फ़ोन के डाटा को ओपन कर लेना है। देन यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे गूगल को ओपन करना है। यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है क्लीन स्पीकर, इस तरीके से आप लोग को सर्च करना है क्लीन स्पीकर, इस तरीके से सर्च करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, ये वेबसाइट शो होगा, इस पर आप लोग को क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अब आप लोग को यहाँ पे केवल एक ही काम करना है दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा आवाज़ होगा, यहाँ पे आप लोग का जो स्पीकर है वो क्लीन होगा। यहाँ पे आप लोग को 2-3 बार कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का जो मोबाइल फ़ोन है उसका स्पीकर जो है यहाँ पे क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस स्टेप को फॉलो करके आप लोग अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।